मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। मैं ले चलता हूँ आपको बाबा का दर्शन कराने, जो काशी का द्वार कहा जाता है। वहाँ पे काशी के द्वार के भोलेनाथ, वहाँ से शिव जी ने काशी का द्वार दर्शन दिया, माता पार गंगा माता को। तो ले चलता हूँ आपको दिखाने। ₹30,000 महीना लेकर हर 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 महादेव बैठा हूँ यहाँ पे। बच्चा मेरा कुछ महादेव तो गड़बड़ा जाएगा, यहाँ रहेगा हर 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 महादेव यहाँ रहेगा। बहुत बार नावे थोड़ी बार सिद्धेश्वर महादेव का दर्शन। हाँ? हाँ कि नहीं? कलिया वाला वनस्पतिगंधाद्योगंधोत्तमहाग्रियसर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिगृह्यतां धूपमाघ्रापयामि। भगवते श्री उग्रेश्वराय नमो नमः। धूपानन्तरं ततो साक्षात् दीपकं मनसा परिकल्पयामि। दीपानन्तरं हस्तौ प्रक्षाल्य नैवेद्यं सम्प्रोक्ष्य स्वाधिष्ठया वधिष्ठया पवस्वसोमधारया इन्द्राय पातवे सुतः ओं प्राणाय स्वाहा पानाय स्वाहा व्यानाय स्वाहा उदानाय स्वाहा समानाय स्वाहा मध्ये मध्ये पानीयम् उत्तरापूर्णमात्मनीयं मनसा परिकल्पया। मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। मैं आपको जो चीज़ दिखाता हूँ, उस रियल का प्राचीन चीज़ों को दिखाता हूँ, खोज खोज के। वो ऐसा मंदिर है ना, वहाँ दर्शन करने से विश्वकेश्वर है। वहाँ गंगा माता पार्वती जब काशी में आई तो बाबा वहाँ खड़े हो गए, तो काशी का द्वार उनको माना गया। वहाँ से काशी है, फिर इसका मणिकर्णिका, फिर इसका राजघाट। तो मेरा वीडियो शेयर और कमेंट लाइक करिएगा। हर हर महादेव।